Good morning, Brajeshwar, Girija, Sahil. Good Morning, morning, ma'am. very good morning. Subhasis, Shweta, Good morning, ma'am. very good morning. Good morning, ma'am. अच्छा तो मु कार्डियक साइकिल नोट्स टा मु शेयर करथिली ना करिनी ग्रुप रे. Good morning, ma'am. Very good morning, Bhuvaneshwari. कार्डियक साइकिल शेयर करथिली कि रे ना करिनी. Very good morning, Sukanya. Very good morning, all of you. Good morning, ma'am. Very good morning. कार्डियक साइकिल କରିଥିଲି ବୋଧେ शेयर. अच्छा अच्छा. आज हम हार्ट साउंड और हार्ट डिजीज और न्यूरल कंट्रोल कोऑर्डिनेशंस देखिया केमती हार्ट बीट रेगुलेट होची हला. सो किछि प्रीवियस क्लास डिस्कशन करके मु चालुची 2 मिनिट रे ओटे क्विक रिकैप नै जिबा हला. सो ह्यूमन हार्ट इज 4 चैम्बर्ड हार्ट. ओके हमें देखितले कोन ना द अपर इज कॉल्ड द ऑरिकल बाट्रिया and the lower side is known as ventricle हला. It is divided into right atrium, then left atrium, and this one is right ventricle and left ventricle. There is a pulmonary superior vena cava and inferior vena cava which carries the deoxygenated superior vena cava, and inferior vena cava carries deoxygenated blood to the right atrium. Okay, and the coronary sinuses is also carries the deoxygenated blood from the heart to the right atrium. तामाने right atrium को deoxygenated blood आसीबार तीनटा कोन रोची ना there is a 3 source. One is from the upper side of the body superior vena cava, from the lower side of the body inferior vena cava, and from the heart itself it is the coronary sinuses. Okay, these 3 area is are 3 part which provide the deoxygenated blood to the right atrium. Clear? And you know that the coronary sinuses is guided by Thebesian valve. हमें पढ़िथिले Thebesian valve, and the inferior vena cava. Inferior vena cava is guided by Eustachian valve. Last class हमें देखिथिले. Clear? And there is a SA node, sinoatrial node, which is present in the right atrium. It is a means it is a nodal tissue. This is a deviation means specialization of the cardiac muscles. Cardiac muscles specialization it will form the SA nodes. When the atrium is filled, okay, तो ये कौन करिवो ना contraction हवा. When SA node is contracted, then total atria will be contracted, so the volume decreases, so that the blood from the atria is goes to the ventricle, respective ventricle को blood पड़े आसीबो. And the left atrium is filled with the oxygenated blood from the lungs. This is the lungs. Lungs ru कोन आसी. What is this? Pulmonary. एटा कोन रे की कहि परिबो? Lungs ru जे oxygenated blood आनि के पहुंचु जे left atrium रे ता ना कोन pulmonary. की कहि परिबो? Pulmonary vein. Vein हला pulmonary vein. The pulmonary vein आनि के पहुंचेला. Then when the SA node is contracted, in the contraction कला पर left atrium रो respective left ventricle को blood आसी के पहुंचेला. And you know that there is a structure, जदि structural overview quickly मु गोटे दउची देखो ताहले. So you know that there is a tricuspid valve and there is a bicuspid valve. The other name is the bicuspid valve is the mitral valve. तुम ब्रेन ने भी ए जिंस राइम हवा दरकार मु जते क्विकली कहूची हला. तो bicuspid valve आ गोटे एठी गोटे जिंस तुमको कोन कहितली ना there is a AV valve. AV valve कथा कहउतली AV atrioventricular valve. Clear? अच्छा. Another thing एठु कोन कहितली bundle of His and Purkinje fiber बाहर की जाईची. हां कि नै these are also the nodal tissue. ये भी कोन करबो contraction करिवारे हेल्प करबो. बुझिला एति जिंस हम लास्ट क्लास रे पढितले tricuspid valve. And from the right ventricle ए जो right ventricle लो कोन बाहर थिला pulmonary aorta बाहर थिला.
आउटा तापर दी भाग रे डिवीजन हे गेले पल्मोनरी आर्टरी बोली कि कहबा जेहेतु हमर दीटा लंग्स अछि तो दी पटु को जो ब्रांचिंग हे जाय कि तुमको लास्ट क्लास भी कहितली ओके एंड फ्रॉम द लेफ्ट वेंट्रिकल लु तमरो कोन भारिची ना सिस्टेमिक आउटा बाहरिची जे टोटल बॉडी पार्ट को ब्लड सप्लाई करछन दैट इज द ऑक्सीजनेटेड ब्लड एतिके हमें देखिथिले देन आज आ किछि गोटे एक्स्ट्रा जिंस देखो कोन ना व्हाट आर द पापिलरी मसल्स परीक्षा रे कॉडी टेंडिन एंड पापिलरी मसल्स ऊपर परीक्षा रो टिके क्वेश्चन आसे कॉडी टेंडिन एंड पापिलरी मसल्स बुझियला अच्छा तो प्रथम जिंस होची कोन देखिबा ना द हार्ट इज ए कार्डियक मसल्स बुझ परछो तो तुम हार्ट को एभला कट करबो सेक्शनल व्यू नबो बुझियला ए जो फिगर देखो जानि बुझी परिबो सो एटा टोटल हार्ट टा रहिला तुम एभला कट करिजो बुझियला तो जदि कट करबो तो हार्ट को जे देखिबो एमदी मसल्स देखाबो काने दिस आर द कार्डियक मसल्स मसल माने मास मसल मास ही देखाबो नु कि पूरा पतला हिसबो सेबला न तो ये जो कार्डियक मसल्स जो रहिला these muscles are fold a ruge like structure ruge means एमती वेब भड़ा थिबो एवडा रुगे बोली के कहंती एवडा को हला जेंती वेब थिबो so in the atrium this ruge is known as musculi pectinate this is not so important but जानि थाओ atrium रे जो एमती folded हे जाई कार्डियक मसल्स ताको कहंती musculi pectinate and in the ventricle the rugae is formed means some are folded very deep and some are very narrow some are very deep and some are very narrow ventricle एवढा ही अछि and ventricle is highly muscular तुमको लास्ट क्लास रे कहितली काहे कि ventricle that to left ventricle काहे कि highly muscular हेताय कहितली तमन भितर काहे मन अछि ventricle पण ventricle लेफ्ट साइड टा मैम कॉम्बाइनस वेंट्रिकल जो लेफ्ट वेंट्रिकल टा होल बॉडी को ब्लड बॉडी को हाँ ब्लड सप्लाई होची तो प्रेशर सेठी मसल्स अधिक मिले से फोर्स ऑफ कंट्रैक्शन अधिक हबो सो दैट अधिक प्रेशर एक्सर्ट हबो सो दैट टोटल पूरा गोडर मुंड जाय सब बड को ब्लड जाय के प्रेशर रे पहुंची परिबो बुझिला अच्छा सो तमर एटा दी जानो ना जे पापिलरी मसल्स पापिता माने तमे कोन बुझिलो ना द कार्डियक मसल्स व्हिच इज फोल्डेड इन द आर्टरिया इज नोन एज मस्क्यूली पेक्टिनेट and the cardiac muscles which are folded in the ventricle total ventricle सारा एमती folded हेकी थिबो these are known as papillary muscles हैला एनसीईआरटी रे मेंशन अछि papillary muscles तापर आ गोटे जिंस कोन हमें देखिथिले ना दिस इज द राइट एट्रियम दिस इज द राइट वेंट्रिकल and this is the left atrium and the left ventricle from the right atrium to right ventricle there is a tricuspid or bicuspid valve के कहि परबो ए valve टा कोन ट्राइकुस्पिड okay and this one is the bicuspid valve clear hela and from this valve a valve ro kon heji na there is some tendon like structure tendon जे खाली muscle रो bone muscles to bone रो connections को tendon कहंती समति नाही तमरा muscles to muscle एठी कोन हेची ए जो flap अछि हले जो ट्राइकस्पिड valve अछि सेठु कोन अछि some thread like structure is arises and which is attached to the papillary muscles आउ थरे तुमको कहि दोची कोन ना so this is the heart structure and these things this is the tricuspid valve okay and this is the bicuspid valve तो से हमें कौन पढ़िले ना these are the papillary muscles in the papillary muscles अछि papillary muscles and there is a flap like structure it is the tricuspid valve अछि ये जो tricuspid valve रो कौन हेची ना there is a some tendon like structure which is attached to the papillary muscles तो ये कौन हेची सूता भलिया हेतु लागि कि अछि बुझला पूरा थ्रेड भलिया सो दैट कौन हबो when the ventricle is get contract इधर contract हे जिवो ए जो tricuspid valve कोलैप्स करि न जाऊ हला कोलैप्स करने कोलैप्स माने जाकी हे जिया माने श्रिंक कर जिवा चापी हे जिवा जो जिनसटा कहंती हे गले कोन हबो बैक फ्लो होबार चांस रहइबो हला बैक फ्लो हे जिवो काइना हमर ब्लड ventricle लु आ ऑरिकल को जिबा दरकार कि दरकार नाही ओनली ऑरिकल लु ventricle को आसीबो बट ventricle लु से क्वाड को जिवो पल्मोनरी आउटा देकी लंग्स को अदरवाइज एपटे जदी हला सिस्टेमिक आउटा देकी बॉडी पार्ट को जिबा दरकार सो दैट जो ट्राइकस्पिड valve हला कि बाइकस्पिड valve हला एठू पापिलरी मसल्स को जो थ्रेड वाला स्ट्रक्चर सब लागि अछि दीज आर नोन एज कॉडी टेंडिने एंड एनसीईआरटी रे जेहेतु मेंशन अछि कॉडी टेंडिने कोन त माने मन रखतिबो बुझिला तो the thread like tendons of papillary muscles which connect papillary muscles with the AV valve अंडर रे सब atrioventricular valve ता अंडर रे आसीला कोन तमरा ट्राइकस्पिड एंड बाइकस्पिड valve जेहेतु सेटा कहा कहा भितरे प्रेजेंट अछि
मींस ऑरिकल आ वेंट्रिकल भीतर ही प्रेजेंट अछि हला तो सेतबे ताकू एवी भाल्व बोली कहंती तो एपट साइड ए मानक भीतर ट्राई ए मानक भीतर बाइकस्पिड भाल्व तो से जे लागि अछि ताकू क्वाडी टेंडिने बोली के कहंती देखो केमती क्वाडी टेंडिने हला पैपिलरी मसल्स एमती अछि papillary muscles present अछि so these are the chordae tendinae thread like structure अछि chordae tendinae ई कोन करछि जो tricuspid valve सहित अटैच करके रखिछि तो chordae tendinae क्लियर हला बुझिला तो valve कथा तुमको लास्ट क्लास रे मु कहितली कोठी की valve अछि सो अच्छा एबी valve कहले tricuspid bicuspid अच्छा मते कह ई जो pulmonary aorta and systemic aorta जो रहिला इटू lungs को जो जाईछि आ एटू बॉडी पार्ट को जाईछि एठी को टाइप रो भाल्व थाय बोली मु लास्ट क्लास रे कहितली त मन भीतर सेमिलुनार वेरी गुड सेमिलुनार सेमिलुनार भाल्व हला सेमिलुनार भाल्व ताले हमें एती जिंस देखले एठी ट्राइकस्पिड रहला एठी बाइकस्पिड एठी सेमिलुनार भाल्व आ एठी कहितली तुमको थेबेसियन भाल्व आ ओढला यूस्टासियन भाल्व ए दिटा एते इंपोर्टेंट नाही वो बाय चांस परीक्षा रे क्वेश्चन आसीबो जे क्वेश्चन कला बेले देखिबो सो देखिबा ताले हार्ट साउंड केमती फॉर्मेशन होउची एनसीईआरटी रे जेतु मेंशन अछि परीक्षा रे आसीबार भी चांस अछि देखो एठी से चित्र दे देछि ट्राइकस्पिड भाल्व देखो ट्राई 1 2 3 नहीं निके 1 2 3 तीनटा ट्राइकस्पिड 1 2 दीटा हेछि सो बाइकस्पिड हला तापर सेमिलुनार भाल्व हला एठी सेमिलुनार भाल्व ओपन अछि ए दी जन जांको क्लोज अछि हला अच्छा तो मानक भितर मते के आईडिया खटे की कहि परिबो माने व्हाट इज द कंडीशन ई समय रे कोन होउथबो जते बेले कोन अछि माने ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट स्टेज रे थिबो ना वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट स्टेज रे थिबो जो समय रे कि ट्राइकस्पिड आ बाइकस्पिड भाल्व क्लोज अछि आउ कोन सेमिलुनार भाल्व ओपन अछि व्हाट इज द कंडीशंस दीटा कंडीशंस देछि जोतरे पनि एटा माने मैम सेमि जेतेबेले माने सेमिलुनार भाल्व पूरा क्लोज अछि सेतेबेले आर्टेरियल कंट्रैक्शन होथिबो आ जेतेबे ओपन अछि वेंट्रिकल तो कंट्रैक्ट करछियो बट आर्टेरिया रिलैक्स स्टेट रे थिबो हला तेणु करी तमे कोन बुझिलो ना जेते बेले सेमिलुनार भाल्व तमर जेते ओपन अछि सेमिलुनार भाल्व ओपन अछि मींस देयर इज एंड ऑफ आर्टेरियल सिस्टोल कॉन्ट्रैक्ट आर्टेरिया टोटल कॉन्ट्रैक्ट करि सलानी सो जेतु कॉन्ट्रैक्ट कर सलानी ये खोलिगला पर रेस्पेक्टिव मींस एरिया को पळि जिवो हला रेस्पेक्टिव वेंट्रिकल तो से समय ओपन मींस दैट इज द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल वेंट्रिकल सिस्टल सॉरी असलानी हला कॉन्ट्रैक्शन पूरा भोर जोर से हैला तो ओपन हे गला तो क्लोज तो से समय कोन थिबो ना ट्राइकस्पिड आ बाइकस्पिड क्लोज थिबो कहिना ये कॉन्ट्रैक्ट करूची यदि ओपन थिबो बैक फ्लो हि जिवो ना तो से समय एटा क्लोज थिबो तो जेतले ये ओपन रहिबो ये ओपन रोज माने आर्टेरिया ऊपर पार्ट कोन हिथिबो ना तमरा कॉन्ट्रैक्ट स्टेज रे अछि सो दैट ब्लड एटिके पळे आसीबो बुझियला एमती परीक्षा रे एते तो डेप्थ आसबेनी बट जानि थाओ तापर हमें पढिबा व्हाट आर द डिसऑर्डर्स लास्ट क्लास रे तुमको कार्डियक साइकिल बतैथिली कार्डियक साइकिल रे तमरो मने थिबो हमें कोन पढिथिले ना सिस्टोल एंड डायस्टोल हला सिस्टोल मींस कंट्रैक्शन करथुला हला कंट्रैक्शन एंड डायस्टोल मींस रिलैक्सेशन कंट्रैक्शन ने बोथ आर्टेरिया को देखिया बोथ वेंट्रिकल को देखिया सेमती रिलैक्सेशन ने भी बोथ आर्टेरियम को देखिया बोथ वेंट्रिकल को भी हमें देखिबा हला तो टोटल हमें देखिथिले कोन ना 72 टाइम्स पर मिनिट तो 72 टाइम्स बीट करूची तो 1 बीट फॉर 1 बीट पई केते होतला ना 0.8 सेकंड टाइम नोतला हार्ट तो गोटे बीट रे कोन हबो ऑरिकल कॉन्ट्रैक्ट करिवो ऑरिकल रिलैक्स करिवो वेंट्रिकल भी कॉन्ट्रैक्ट करिवो एंड वेंट्रिकल भी रिलैक्स करिवो तो गोटे बीट रे ए जिंस हुए तो गोटे बीट हवा पई 0.8 सेकंड लागे तुमको लास्ट क्लास रे बडे मु कहि सारथिली आ तुमको साइकिल करके भी मु देखैथिली केमिति तमरो कोन होची माने 0.1 2 3 0.4 5 6 7 8 हां कि नहीं तो ऑरिकल फास्ट कॉन्ट्रैक्ट करिवो 0.1 सेकंड ता टोटल सारा कोन अछि ऑरिकल पूरा रिलैक्स स्टेज रे अछि देन वेंट्रिकल तमरो कॉन्ट्रैक्ट करथिला केते समय ना 0.3 सेकंड माने एटा 1 2 3 एति समय वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट कला ता माने रेस्ट समय तक वेंट्रिकल रिलैक्स स्टेज रे अछि हला अच्छा तो इथे हम देखथिले कॉमन एको जॉइंट डायस्टोल बोली कहथिले जोटा कि माने कोन 1 2 3 4 5 6 7 8 एतकी समय रे बोथ आर्टेरिया और बोथ वेंट्रिकल कोन अछि ना रिलैक्स स्टेज रे अछि बोली हमें पढिथिले तो एठी होची डिसऑर्डर्स हार्ट साउंड आगो जानि दियो तापर हमें देखिबा हार्ट साउंड कोन होची देखो देयर आर 4 हार्ट साउंड but two is majorly hearable
आउ दुईटा जो अछि HS1 जो लिखा है हार्ट साउंड 1, HS2 होची हार्ट साउंड 2 और HS3 हार्ट साउंड 3 और HS4। तो 1 और 2 ए दीटा जांको भलसे सुनना जाए। 3 और 4 मींस तमे कार्डियोलॉजिस्ट होला पर सुनिबो ହେଲା। नॉर्मल एमती तुमको जाना पड़िबनी कहीं ना समस्त जार फैट अंश अधिका थिबो ते जाना पड़ेनी, बट हार्ट साउंड 1 और हार्ट साउंड 2 सुना जाए ହେଲା। हार्ट साउंड 1 कोटू क्रिएट हुए केतेबेले हार्ट साउंड देयर इज टू साउंड, वन इज लव अनदर इज डब। धक धक नो सेटा माधुरी रो हार्ट धक धक करने लगा, तेनो कर एठी होची लव डब साउंड हैला। तो लव डब साउंड रे हम देखिबा कोन ना व्हाई द लव साउंड विल बी इनिशिएटेड परीक्षा रे एमती क्वेश्चन आछो बा हार्ट फास्ट हार्ट साउंड ता कोन लव साउंड काहे के एटा रिलेट होची। फास्ट हार्ट साउंड केतेबेले हबो इट इज लॉन्ग मन रखिबो इट इज लॉन्ग माने लब माने बहुत समझ डब टा डब माने बहुत शॉर्ट और शार्प हेतिबो बुझुची शॉर्ट और शार्प हेतिबो। एटा हम लॉन्ग और ब्लूमिंग करथो माने एभा साउंड होतबो। तो लॉन्ग एंड ब्लूमिंग साउंड ड्यू टू क्लोजर ऑफ एवी वाल्व मींस ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज जोगु फास्ट हार्ट साउंड दैट इज द लव साउंड विल बी क्रिएटेड। एंड डब साउंड केतेबेले क्रिएट हबो ना जेतेबेले सेमिलुनार वाल्व क्लोज हबो हैला। क्लोजर ऑफ द सेमिलुनार वाल्व ए दीटा तुमको मन रखियार अछि। थर्ड फोर्थ ते परीक्षा रे आसेनी बट ए दीटा तुम पे इंपोर्टेंट। तो मन रखतिबो ट्राइकस्पिड वाल्व आ माइट्रल वाल्व परीक्षा रे बाइकस्पिड न देकी प्राय समय माइट्रल दे देतिबो। ट्राइकस्पिड और माइट्रल वाल्व बा बाइकस्पिड वाल्व रो क्लोजर हेतु फास्ट हार्ट साउंड दैट इज द लव साउंड विल बी क्रिएटेड। डब साउंड केतेबेले होवे त जेतेबेले सेमिलुनार वाल्व कोन हबो ना क्लोज हबो हैला। अच्छा एंड मन रखतिबो कोन ना लव फास्ट हार्ट साउंड लव साउंड इज लॉन्ग हैला एंड ब्लूमिंग। आउ सेकंड हार्ट साउंड तमरा एटी चारटा एस मन रख दिबो। सेकंड हार्ट साउंड दिस इज शॉर्ट दिस इज शार्प दिस इज अकर ड्यू टू क्लोजर ऑफ द सेमिलुनार वाल्व मन रखिबो चारटा एस मन रख दबो हैला। अच्छा थर्ड हार्ट साउंड कहा जो हुए ड्यू टू रशिंग ऑफ द ब्लड फ्रॉम आर्टेरिया टू वेंट्रिकल। हम देखले क्लोजर होतला कोन होतला मींस कंट्राक्शन पर एठू एठी ब्लड आस्तुला। तो ए जो रशिंग जो माने ब्लड आसीबा जो शब्दटा सेटा होची थर्ड हार्ट साउंड। एंड फोर्थ हार्ट साउंड केतेबेले हबो ना जते आर्टेरिया कंट्रैक्ट करे ई सब जिंस आसेनी परीक्षा रे हैला। अच्छा ये होची तमरो दिस इज द ऑर्नामेंट व्हिच यू कैन नॉट परचेज यू हैव टू मींस तमे एटा को केबे भी को मेहनत करके ए गहना को पिंधिबो। सब गहना तुमको कोन माने किनी पारिबो किंतु ए गहनाटा पिंधिया पे तुमको सेतकी मेहनत करिया को पड़िबो। एको देखो ई तमरो एको स्वप्न रे भी तमे देखु थाओ बुझिला। खाली पाठ पढ़ले हबनी गोटे भलो स्टोरी थिला दि जण माने काठुरिया थिले काठुरिया माने बुझो तो जे काठ आनंदी गछ आनंदी हैला। तो जणे थिला कोन करथुला ना माने दिन राती 24 घंटा माने काठ हाणी चलथिला से कुराडे आउ जणे थिला कोन करथुला ना शार्प करथुला तार कुराडी को बुझिला। तापर जाउथुला काठ हाणुथुला माने 3 घंटा पछे हाणु बट कुराडी को शार्प करथुला। आउ जणे पूरा लगातार किंतु एक्चुअली जे रेस्ट नोथुला शार्प कर रेस्ट रो मीनिंग तमे किछ उल्टा नबनी भाबे दिन राती सोई 24 घंटा दिन दिन से शार्प करथुला। यू हैव टू शार्प योर ब्रेन ला स्मार्टली स्टडी करिवो क्वेश्चन आंसर करिवो सो दैट तमे कोन कर परिवो ना क्रैक कर परिवो इजीली। खाली गबांग भलिया भली बसी की ए जो पीडीएफ गुडा खोलु चलथिबो तुमको किछ जणा पडनथु जे कोडू क्वेश्चन होची। तो जते क्वेश्चन करिवो टेस्ट बैंक ऑफ बायोलॉजी बुक जहा जे माने एक्सेस करि सारछ तो ठीक अछि पीडीएफ रो न करछ मते कुह म आउथरे सेंड करबी सेथु क्वेश्चन करिया तमन पय निहाती दरकार। यदि क्वेश्चन न करूछ केबे भी क्रैक करि परिबनी कने तमे जानि भी परिबनी भूल कोठी होची बुझिला। तण करी सी कुराडी को शार्प करथुला तापर जाउथुला 3 घंटा हानि के आस्तुला तो सी अधिक गछ काटी परथुला बुझिला। तण करी ब्रेन को शार्प करबा निहाती दरकार खाली बसी पीडीएफ हन आमे पढुछु सेमति न हैला। अच्छा तो देखो स्टेथोस्कोप हार्ट साउंड को मेजर करिया पई आ स्पिग्मोमैनोमीटर होची कोन ना टू नो द व्हाट ब्लड प्रेशर हैला। ब्लड प्रेशर को मापे पई स्पिग्मोमैनोमीटर। तापर हमें देखिबा कोन डिसऑर्डर व्हिच रिलेटेड टू द हार्ट भाल्व रिलेटेड डिसऑर्डर उडा हम टिके देखिबा कोन हार्ट भाल्व रिलेटेड डिसऑर्डर अछि देखो। तो बेले बेले कोन हुए देयर इज ए नैरोइंग ऑफ द हार्ट भाल्व ताको स्टेनोसिस बोली के कहंती हैला। हार्ट रो जो भाल्व रहला ट्राइकस्पिड हो बाइकस्पिड हो
कि सेमिलुनार valve हो सेटा narrow हो जाइतो means there is some sort of the deposition किछि deposition हो जाइतो so that the lumen कोन तो narrow हो जाइतो तो narrow हो गले कने valve दे कि ही blood आसुची पुणे ए सेमिलुनार valve दे कि जाउची तो problem हबो है incompetence ହେଲା incompetence रहुची inability to prevent the backflow ହେଲା तो जदी backflow prevent हेई न परिबो ताहले सपोज एठी ट्राइकस्पिड रहला एठी बाइकस्पिड रहला ता माने जेतेबेले आर्टेरिया कंट्रैक्ट करिवो ब्लड कोन लंग्स को न जाय कि बॉडी को न जाय कि कोठी की पळेबो ना तमरो आर्टेरियम को पळेबो वेंट्रिकल जेतेबे कंट्रैक्ट करथुवो तो जदी सफिशिएंट ब्लड लंग्स को न गला सफिशिएंट ब्लड बॉडी को न गला ताहले दैट विल बी प्रॉब्लम इनकॉम्पिटेंस बोली ता कहबा देन हार्ट मर्मर होची एबनॉर्मल हार्ट साउंड जोटा कि कहा जोग होबो कने हार्ट साउंड केवल कहा जोग फॉर्मेशन होची तमरो ट्राइकस्पिड बाइकस्पिड कि सेमिलुनार भाल्व जोगु माने कोन होची हार्ट रो साउंड हमें सुनी पारुचे तो जदी जो जेमति कहली जो लब साउंड होची लॉन्ग रहिबो शॉर्ट सेमिलुनार भाल्व डब साउंड होची जेमति शॉर्ट रहिबो लब डब डब डबटा डब माने बहुत कम समय पई कि हुए तो जदी तमे से पर्टिकुलर साउंड न सुनी कि अन्य किछि साउंड सुना हला त मर्मरिंग साउंड बोल की कहंती हला अच्छा तापर हमें देखिबा कोन रेगुलेशन ऑफ द हार्ट रेट तो मते को ह्यूमन हार्ट इज मायोजेनिक और न्यूरोजेनिक फर्स्ट क्लास रे पढै थी मायोजेनिक yes this is myogenic very good but this SA nodes which is present inside the heart it is also controlled by our nervous system as well as our endocrine system कहीं ना तमने पढ़ी भी थिबो किसी हार्मोन रो रेस्पोंसिबिलिटी रे तमरो कोन हुए तमे तो डरी गलो सपोज उना सोटे माने खाइबा वाला बाघ आसी कि सिंह आसी ठिया गला तो हार्ट बीट इमीडिएटली कोन होबो बढ़ी जो इंक्रीज करियो बाघ आसी तम आगरे ठिया हितबो मींस इमरजेंसी सिचुएशन किछि आसला ऑब्वियसली हला तो तथापि ताको भी कि माने हमर नर्वस सिस्टम एंड एंडोक्राइन सिस्टम इज आल्सो रेगुलेटेड देखिबा किंतु तुमको कहितली कोन से रेगुलेट करले भी जो रिदमिसिटी जो 72 टाइम्स बीट करू दैट विल बी डिसाइडेड बाय द एसए नोड ताको कार्डियक मसल्स ही रेगुलेट करोची मतलब इंफॉर्मेशन आसीबो सपोज तुमे दौडुच स्पीड रे दौडिलो हार्ट रेट बढ़िला तापरे तुमे बसी पड़लो तापरे हार्ट रेट को कमेबा दरकार कि नहीं दैट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन कम्स फ्रॉम योर नर्वस सिस्टम बुझिला आ एबे तुमे दौडुना बुझिला से इंफॉर्मेशंस आसीबो सो इंक्रीज और डिक्रीज करबार इंफॉर्मेशन सो दैट विल गिव इंफॉर्मेशन टू द एसए नोड रिदमिसिटी टा प्रोवाइड करिवो देखो नॉर्मल एक्टिविटीज ऑफ द हार्ट आर रेगुलेटेड इंट्रिंसिकली मींस ऑटो रेगुलेटेड जोटा कि हमें कहउचंदी मायोजेनिक हार्ट ऑटो रेगुलेटेड बाय द स्पेशलाइज्ड मसल नोडल टिश्यू एसए नोड बोली कि हम ताको कहउचंदी सो दैट ह्यूमन हार्ट इज मायोजेनिक किंतु हमर कोन अछि मेडुला ऑब्लांगाटा तुमको रेस्पिरेटरी सिस्टम भी पढ़िला बेले देयर इज ए कार्डियोवास्कुलर सिस्टम रेगुलेटरी सिस्टम ए रहला फोर ब्रेन तापर मिड ब्रेन थिबो और हैंड ब्रेन ने कोन अछि मेडुला रीजन पोन्स और मेडुला में पढ़िथिले तो तापर ने तमरो कार्डियोवास्कुलर रेगुलेटरी सिस्टम कोठी अछि मेडुला ऑब्लांगाटा रे मन रखथिबो न्यूरल सेंटर इन द मेडुला ऑब्लांगाटा कैन मॉडरेट द कार्डियक functions through autonomic nervous system माने तुम कंट्रोल न थाए हला सेल्फ रेगुलेटेड मेडुला ऑब्लांगाटा रे एई पर्टिकुलर स्लाइड होची बहुत इंपोर्टेंट एनसीईआरटी रे एटा पूरा लाइन वाइज मेंशन अछि एठी खाली नोट्स आकर दिया छि देखो मेडुला ऑब्लांगाटा तले कोन करबो दिस इज ए कार्डियो स्टिमुलेटरी सेंटर व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टिमुलेटरी मींस एटा इंक्रीज करबो हार्ट रेट को और डिक्रीज करबो त माने तू के कहि परिबो स्टिमुलेटरी माने कोन increase करिवो obviously हला तो घुसिया कुछ मन रखनी cardio stimulator means that area also increases the heart rate it has the capacity to cardio inhibitory center ये cardio inhibit भी करिवो बुझिले decrease भी करिवो तो जेमति कहली तमे दरकार पड़ी छि बर्तन तमे दौडुच हार्ट रेट बढ़िबा दरकार तमे बसी पड़लो हार्ट रेट को रेगुलेट कमेबा दरकार देन इज ए भासो मोटर सेंटर भासो मींस ब्लड वेसल्स हला ब्लड वेसल्स रो डायमीटर को इंक्रीज और डिक्रीज करेवो हला सपोज शीत होतो देखियो तमरो स्किन ने केमदी हे जाय मींस रिब्री हे जवा देखो तो एटी एक्चुअली कोन है ब्लड वेसल्स को इंक्रीज और डिक्रीज करेबा को हेल्प करे ब्लड वेसल्स रो जो रहिला कोन डायमीटर को जो कोठी ब्लड सप्लाई अधिक दरकार कि कोठी ब्लड सप्लाई कम दरकार तो से अनुसार से कम करिवो ना इंक्रीज और डिक्रीज करेबो बुझिला सो ए तीनटा सेंटर अछि ए जिनजा मन
तापर आमे देखिबा ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम तमर ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम रे सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक ब्रेन पढ़ला बेले नर्वस सिस्टम पढ़ला तो डिटेल्स पढ़िबा बट मन रखथु सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम केते बेले एक्टिवेट हुए ड्यूरिंग द टाइम ऑफ द स्ट्रेस कंडीशन कोनोसी इमरजेंसी सिचुएशन आसला सो दैट सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हबो पैरासिम्पैथेटिक केते बेले ना नॉर्मल कंडीशन बर्तन तमे बसी छ किछि हमदी नाही तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम से समय एक्टिवेटेड हुए हैला सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम मींस स्ट्रेस सिचुएशंस रे जो कोन से जेमति कहली बाघ आसी छडा हेगला तम आगरे कि के ओटे बंधु धरि ठिया छि गुडोची तुमको हैला बेरे बेरे तुम देखियो स्वप्न भी देखुथबो तुम झाळा बोहि जवणी स्वप्न से बडा सपोज ओटे हॉरर स्वप्न किछि देखुछ बुझिछि तो इट्स माने कोन हबो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम रे इट शुड इंक्रीज रेट ऑफ हार्टबीट को इंक्रीज करे दबो स्ट्रेंथ ऑफ वेंट्रिकुलर कंट्रैक्शंस सो दैट कोन करबे जे तो बॉडी रू बॉडी को बैलेंस करिवार अछि तो वेंट्रिकल को इंक्रीज करियो तार कंट्रैक्शंस को पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम कोन करे हार्ट रेट को डिक्रीज करे यदि मींस नॉर्मल कंडीशंस रे चलेबो स्पीड ऑफ एक्शन पोटेंशियल कंडक्शंस तो सिंपैथेटिक मन रखिबो स्ट्रेस सिचुएशंस रे तमरा रिलीज हुए तो स्ट्रेस सिचुएशंस रे जहा करिया कथा से तरह करबो हला अनदर थिंग जे ब्रेन केमती जानिबो जे तमरा हार्ट बर्तन हार्ट रेट को इंक्रीज करेबार अछि कि डिक्रीज करेबार अछि तो से कोटो आसीबो ये तो रहला मेडुला ऑब्लांगेटा रहला कार्डियो रेगुलेटरी सेंटर ये रेगुलेट करेबो मींस एक्सीलरेट मींस स्टिमुलेट करेबो नले इनहिबिट करेबो जे स्टिमुलेट करा कि इनहिबिट करा से सब जिंस केमती जाना पड़िबो ब्रेन को ला तो हायर सेंट्रल नर्वस सिस्टम रो तमरा आसीबो केते बेले नामर कॉर्टेक्स लिम्बिक सिस्टम एंड हाइपोथैलेमस अछि जेमति कि कहली ठंडा बहुत पड़िला कि शीत हाइपोथर्मिया कंडीशंस आसीबो शीत होतो पर तुम बॉडी थरी गला बेले लागो टाइम है शीत रे एबे भी जो जस्ट 2 वीक पूर्व जो ठंडा पड़िथिला टेंपरेचर 10 डिग्री 11 डिग्री आतला बहुत शीत लागतला पूरा बॉडी थरी जाउतला हार्ट भी पूरा वाइब्रेट कला हला लागियो हला आउ किछ अछि हम बॉडी रे कोन प्रोपियो रिसेप्टर्स हला प्रोपियो रिसेप्टर बने बॉडी रो पोजीशनिंग मींस तमे बंके माने प्रोपियो रिसेप्टर मींस बॉडी को पोजीशंस रे अछि बुझला तमे एमदी पछ माने चारिपट जो चक्री दोली खेलुथुवा रामदोली एमदी पूरा राउंड राउंड घुरुथुवा तम मुंड बुले हे पड़े सुनथियो मींस बॉडी रो पोजीशनिंग को प्रोपियो रिसेप्टर बताइबो मींस तमे एमदी आगु को ढळुचो कि पछ को माने नउचो कि ऊपर को उठुचो कि तळ को खसुचो कि गोल गोल घुरुचो बुझिला तो बॉडी रो पोजीशन को मेंटेन माने जणैबो कि प्रोपियो रिसेप्टर्स से अनुसार से हार्ट रेट को करबो केमो रिसेप्टर्स मींस तम बॉडी रे पीएच इंक्रीज होला कि डिक्रीज होला हम रेस्पिरेटरी चैप्टर रे पढिथिले बॉडी रे पीएच काहेकि बढ़िबो काहेकि कमिबो हम पढिथिले हैला बारो रिसेप्टर मींस मॉनिटरिंग द प्रेशर को बॉडी रे ब्लड प्रेशर जो इंक्रीज करे जस्ट एबे तुमको पढेबी व्हाई द ब्लड प्रेशर विल बी इंक्रीजेस ब्लड रे प्रेशर काहेकि इंक्रीज करिवो ब्लड प्रेशर जदी इंक्रीज कला देन दैट विल गिव इंफॉर्मेशन टू द मेडुला ऑब्लांगेटा according to that medulla oblongata may stimulate or may inhibit the heart rate को करिवो हला एक्सीलरेशन करिवा पई कि कार्डियक एक्सीलरेशन करिवा पई कि बा हार्ट रेट को इंक्रीज करिवा पई कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम रा हेल्प नबो जोटा हम पढिथिले जे कि सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम कोन करूची इंक्रीज करूची हला increase rate of spontaneous depolarization of the SA node बतैबो व्हाट इज डिपोलराइजेशन एंड रिपोलराइजेशन हला एंड vagus nerve तुम कहथिली vagus nerve एसिटिल कोलिन को रिलीज करे व्हिच डिक्रीजेस द हार्ट रेट इन केस ऑफ mammal that to myogenic heart रे ए डिक्रीज करिवो हला vagus nerve इंपोर्टेंट मन रखतिबो हला 10th cranial nerve दिस द parasympathetic nervous system अच्छा तापर तुमको देखिबा किसी जिंस होची कोन इतो गला तमरो कोन how the nervous system is regulated the heartbeat को केमती रेगुलेट करूची तापर आ गोटे जिंस देखिया कोन ना ब्लड प्रेशर बीपी तुम सुनथो बीपी हाई हे गला सो एक्चुअली कोन हुए ना बीपी इज मेजर्ड इन द आर्टेरी रे तुमको कोन करिया को पड़िबो ना बीपी को मेजर करिया को पड़िबो ब्लड प्रेशर मींस इन व्हिच प्रेशर the blood will be flow inside the artery भितरे कतकी प्रेशर रे कोन करूची ब्लड फ्लो करूची बुझला एना हार्ट जो पंप कला इट विल एक्सर्ट सम प्रेशर किसी प्रेशर को एक्सर्ट कला हला तो किसी प्रेशर को एक्सर्ट करूची तो ये कोन करबो एंदी पूरा पाइप भला सिस्टम पूरा ड्रेनेज सिस्टम हम बॉडी रे जेम थाए
है ड्रेनेज सिस्टम जमी आम बॉडी रे थाए ये कौन करे से बड़ा बॉडी शरीर पठाउची तो सेति की प्रेशर तुमको जमी कहूली केबे छाती की पेट एमती झिमझिम बेले बेले तुम गोड़ चापी हाथ चापी किसी समय बसीज देखियो तुम झिमझिम हो जाउथो माने माने लागुथो जे मोटा हे जाइछि पाद फाद जमती फुली गला भले लागे कहीं ना हेटी डिस्टल एरिया टे कम प्रेशर थाए हैला इट इज द प्रेशर exerted by blood on the wall of blood vessels बुझिला तो ब्लड आर्टरी रो वॉल ले केते केते मींस प्रेशर एक्सर्ट करूची दिस इज द बीपी तो हमरो कंट्राक्शन प्रेशर होची 120 एंड रिलैक्सेशन प्रेशर होची 80 हैला 120/80 जो ब्लड प्रेशर था दिस इज द नॉर्मल ब्लड प्रेशर बोली की धरा जाए हैला स्पिग्मोमानोमीटर होची द मशीन थ्रू व्हिच वी शुड मेजर द ब्लड प्रेशर्स हैला तो नॉर्मल पाई 120/80 तो याठू जदी कम रहिला हैला याठू कम रहिले कोन रहबो लो बीपी आठू अधिक रहिले कोन ना हाई बीपी बोली कि हमें कहउचंदी डिफरेंस बिटवीन सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर को हमें पल्स प्रेशर बोली कि कहंती देखिथिबो तम जो हाथ ए हाथ थिबो ए जगह डॉक्टर हाथ चिपी की किछि देखंती घंटा देखि मींस 40 थर गोटे मिनिट को 40 थर होची कि नाही कहना 80 120 - 80 = 40 सिस्टोलिक प्रेशर माइनस डायस्टोलिक प्रेशर जहां बोलला दिस इज द पल्स प्रेशर डायरेक्टली माने बीपी न मापी की मींस ए मशीन यूज न करी की भी जने कोन कर परबो हार्ट रेट माने हार्ट ठीक ठाक काम कर जोली जानि परबो जस्ट तमरो ब्राकियल आर्टरी जो हाथ अछि बा हाथ हो डाण हाथ हो हला ए तो आंगुली रहला जोटा रिस्ट तमे जोटी घंटा बिंदुज से पर्टिकुलर जगह रे तमरो अछि आर्टरी से सेठी 40 थर गणी देले गोटे मिनिट रे एते होची जाना पड़िबो हला अच्छा हाइपरटेंशन कौन कहवा हाइपर माने मन रखिबो अधिका हाइपर माने अधिका और हाइपो देखो हाइपर रे चारटा आछि 1 2 3 4 हाइपर रे पांचटा आछि वाडा हाइपर 1 2 1 2 3 4 5 पांचटा आछि तो हाइपर माने अधिक मींस 120/80 रु अधिका हे जाउतो केते अधिका होतो ना 140/90 मींस सिस्टोलिक ता 140 हे जइथो एंड डायस्टोलिक 90 अबव जदी रहथो ताहले अटा हमें हाई ब्लड प्रेशर बोली की कहबा high blood pressure leads to heart disease and also affects the vital organ like brain and kidney तो देखिबा केमती कोन होची तो high blood pressure is very injurious to health actually कोन हुए high blood pressure generate भी काहे की हबा में देखबा high blood pressure काहे की हुए there are so many causes बहुत सारा कॉज अछि ता भितर गोटे कॉज होची one is arteriosclerosis another is atherosclerosis भलो से मन रखिबो arteriosclerosis another is atherosclerosis arteriosclerosis रे कोन हुए ना दो आर्टरी रे जो वॉल थाए हैला आर्टरी जो रहला ब्लड वेसल्स you know that there is a endothelial cells present tunica albuginea blood vessels को तमे यदि काटी के देखिबो endothelial cells अछि हैला tunica albinea tunica intermedia tunica externa तीनटा लेयर तार एंते अछि तो ठीक कोन होतबो कैल्शियम कार्बोनेट कैल्शियम खाली लिखिछि बट कैल्शियम कार्बोनेट यदि परीक्षा देथिबे आंसर ठीक हबो कैल्शियम कार्बोनेट कोन हबो ना डिपोजिट कर जिवो हैला अच्छा तो ब्लड एमती फ्लो करूची नॉर्मली एमती ब्लड जाउची यदि एई पर्टिकुलर जगह रे कोन हबो ना कैल्शियम कार्बोनेट डिपोजिट कर दबो सो दैट इति कोन हबो देयर इज एरिया कमी जिवो ना एरिया बढ़ी गला एई जगहटा कोन हला सॉलिडिफाइड हे गला एरिया बटन कोन हे गला कमी गला कि नहीं रे तो ब्लड जति के एरिया जाउतला एरिया कोन हबो ना बटन कमी जिवो यदि वॉल्यूम कमिला बा एरिया कमिला तो प्रेशर ऑब्वियसली कौन होबो इंक्रीज करबे ना डिक्रीज करबे से पर्टिकुलर जगह रे प्रेशर Okay. इंक्रीज करबो हला इंक्रीज Increase करबो करे ना वॉल्यूम कमिले प्रेशर बढ़िबो के प्रेशर तार इनवर्सली प्रोपोर्शनल तो एठी कौन हुए ना एमती एटा तो जस्ट एति की देखा होची बहुत माने बहुत लंबा लंबा माने बहुत गोटे एरिया रे पूरा एमती डिपोजिट कर जाइथो कैल्शियम कार्बोनेट such vessels recapture easily resulting in the hemorrhage तो ये हेतु कौन हबो ना ब्लड ए पर्टिकुलर जगह रे तमरो कौन हबो मींस स्लो हे जिवो हला स्लो हे गला परे एठी कौन हबो हेमोरेज हे जिवो काना यू नो दैट ब्लड हैव आल्सो द प्लेटलेट ब्लड रे प्लेटलेट अछि यदि हेमोरेज हला एठी मींस धक्का हे जो ब्लड सेल्स गुडा सब तो एठी प्लेटलेट कम करबो माने क्लॉट कर दबो ब्लड टा सॉलिडिफाइड स्ट्रक्चर थिले सिना तमरो कौन हबो सॉरी लिक्विड फ्लूइड थिले तो फ्लो करिवो ना जदी सॉलिड हे जिवो छेदा छेदा छिंडला वाला हे जिवो तापर आ फ्लो करिवोनी बुझुची तेनु करी it will gives the increase in blood pressure आ तमरो जो
ब्रेन को जो ब्लड वेसल्स सप्लाई ହେଇଛି these are very tiny but बहुत पतला पतला ब्लड वेसल्स। केबे तमे आखी तमर लाल पड़थिबो देखिबो आखी को केते थीन ब्लड वेसल्स मींस तुमको पूरा रेड रेड देखाउ तो सुता भलिया मींस एते पतला ब्लड वेसल्स रे ब्लड ता भीतर अछि बोली कि जणा पड़थुवा। केबे आखी रे किछ गोटे पड़ी जाइथिबो कि कोन देखिबो व्हाइट जो स्क्लेरा पार्ट रे देखिबो केमदी पतला ब्लड वेसल्स पूरा थाए। तो ब्रेन को भी सेमती तमर कोन अछि बहुत पतला ब्लड वेसल्स सप्लाई हेताए। तो ब्रेन में जदी से पतला ब्लड वेसल्स रे तमर कोन हबो ना देयर इज अ डिपोजिशन ऑफ द कैल्शियम की कोलेस्ट्रॉल ए जदी डिपोजिशन हो गला ताले ब्लड रो प्रेशर इंक्रीज करबो कना वॉल्यूम कमी गला जेतु प्रेशर इंक्रीज करबो आ जदी प्रेशर इंक्रीज कला द ब्लड वेसल विल बी रप्चर ब्लड वेसल कोन हबो ना रप्चर हे जबो ताकू कहंती स्ट्रोक। स्ट्रोक डिड नॉट बिन टू हार्ट रे स्ट्रोक सेमती कह जाय ने ब्रेन नो ब्लड वेसल सुनिथिबो केही के लोक थिबो तार नाक बाटे पाटी बाटे ब्लड बाहरी गला कि कान बाटे ब्लड बाहरी गला तापर डेथ हे गला बोली सुनिथिबो एमती केबे पेपर रे दिथिबो कि कोठी सुनिथिबो। एक्चुअली कौन हुए ना ब्रेन को जो ब्लड वेसल सप्लाई होता है ड्यू टू हाई प्रेशर जो बॉडी रे अधिक प्रेशर मेंटेन हे कि रहबो ए कोन करबो ना ब्रेन नो ब्लड वेसल्स को रप्चर करबो ताकू कहंती स्ट्रोक हैला स्ट्रोक बोली कि कहा जाए। तो एग्जैक्टली हार्ट स्ट्रोक केतरे कहबो त मेंशन हितबो हार्ट खाली जदी जने स्ट्रोक कोची ता माने तमे बुझियो जे ब्रेन में जो ब्लड वेसल अछि से रप्चर करिगला किंतु हार्ट रे स्ट्रोक जदी स्पेसिफिकली कहिला ताले कोन बुझिबो हार्ट को तमरो कोरोनरी आर्टरी सप्लाई ହେଇଛି जे कि हार्ट को ब्लड नै कि जायछि यदि सेटा रप्चर करि गला कोरोनरी आर्टरी रप्चर करछि त हार्ट स्ट्रोक बोली कि कहबा बुझ पालो। अच्छा तो आर्थेरोस्क्लेरोसिस रे कैल्शियम डिपोजिशन हबो आर्थेरोस्क्लेरोसिस रे कोलेस्टेरॉल डिपोजिशन हबो द डिपोजिट आर कॉल्ड आर्थ्रोमाप्लाटस प्लाक्यू मींस माने जमाट बांधी जीवो हैला। अच्छा तो ये जो आर्थेरोस्क्लेरोसिस हैला परे देखो एमती हल्दिया हल्दिया कलर रही जायछि माने फैट डिपोजिशन हे जायछि ब्लड वेसल्स रे जमानकर कोलेस्ट्रॉल अधिक आइ जीवो तो ये कोन करबो ना आर्थेरोस्क्लेरोसिस जदी हे गला प्लेटलेट डिराइव्ड पीडीजीएफ प्लेटलेट डिराइव्ड ग्रोथ फैक्टर सेडी आसीबो आसला परे हमर कोन करबो स्मूथ मसल्स इंक्रीज करबो तो स्मूथ मसल्स माने सेल डिवीजन स्टार्ट हे जीवो सो दैट ए जागाटा पूरा ब्लॉकेज हे जीवो हैला ब्लॉकेज हे गला परे हेटी के ब्लड फ्लो हे परिबनी ताले प्रॉब्लम हैला। अच्छा आउ देखिबा आउ कोरोनरी आर्टरी डिजीज रे कोन कोन आसीबो मैसेज आछे कोरोनरी आर्टरी डिजीज मींस तमरो जो हार्ट को जो ब्लड सप्लाई करिछि जोटा तार धरे कोन कोन डिजीज होछि देखिबा हैला। occlusion of the coronary artery by the thrombus or emboli थ्रोम्बस कहले कोन ना पर्टिकुलर जागा रे जो डिपोजिशन हेतियो ताकू थ्रोम्बस बोली कि कहंती ना ताकू थ्रोम्बस एम्बोली हमें काहा को कहबा ना व्हेन दैट क्लॉट ए पर्टिकुलर क्लॉट ता अन्य जगह रे माने फॉर्मेशन हेतिबो आ ये ब्लड थ्रू रे मूव करी करी आसी गोटे गोटे जगह रे पहुंची जीवो बुझला मींस तमर प्रथम जिंस होची कोन देयर इज सम डिपोजिशन ब्लड वेसल अछि एटी सपोज डिपोजिशन हे गला डिपोजिशन हे गला तो वॉल्यूम कमी गला एठी तरे ब्लड जाउथबो ए कोन करिवो ब्लड सेठी क्लॉट करबा स्टार्ट करिवो काहे कि ना जेतु वॉल्यूम कमी जाउची तो एठी एठी प्रेशर क्रिएट हबो तो से माने परस्पर भीतर बाडा बाडी हे कि रप्चर हे जिवे आ वंस ब्लड माने ब्लड रप्चर हला माने सेठू प्लेटलेट हमर प्रेजेंट अछि से कोन करो क्लॉटिंग करबा स्टार्ट कर दबो ब्लड को माने जो इंजुरी रो रक्षा करिवो हला तो जेतरे क्लॉट कर दबो ए पर्टिकुलर जगह रे क्लॉट हे जे पर्टिकुलर जगह रे ही अछि दिस इज थ्रोम्बस किंतु ए पर्टिकुलर जगह रे क्लॉट हेतिला ये कोन करिवो एठू ब्रेक हे जवा ब्रेक हे कि तमरो जाय कि अन्य को ब्लड वेसल्स को कोन करिवो ना तार रास्ता को ब्लॉकेज करिवो। मुझसे शादी करोगी मूवी देखिছো त मान भितर के मुझसे शादी करोगी गोटे मूवी थिला देखिছো देखि न जति तो ठीक है ओडिया रे बोते सेमती मूवी किछि नाही मु जाननी सेतरे थिबो तार जो घर वाला ओनर थिबो ताको आजी देखा जाउ नथुबो काली ताको किछि सुना जाउ नथुबो पहर दिन ताको एमती तार डिजीज थिबो से माने अनिकी गोटे माने घर बडा नथुबे कोन एमती गोटे थिबो मूवीटा देखिছো जदि देखिना तो देखनी नीट परीक्षा पर देखिबो तो से मूवी रे कोन हेतिबो से ओनर जे थिबो से माने अनिकी तार गर्लफ्रेंड को रखि दिबे पाखरे तो जो दिन ता गर्लफ्रेंड थिबो ताको से दिन देखा जाउ नथुबो तो आउ केबे जो दिन घर बडा मागिबार थिबो तांकु एम जाको ताको सुना जाउ नथुबो मींस तार पर्टिकुलर गोटे गोटे दिन अलग अलग डिजीज होतो
एक्चुअली सेठी कोन हुए ना एम्बोली फॉर्मेशन हो जाइतिबो आ एई एम्बोली कोन करथु मूव करथुबो तो पर्टिकुलरली तुम आखि को जो ब्लड वेसल सप्लाई है न्यूरन सप्लाई ब्लड न्यूरन एम्बोलिज्म्स बोली भी कहती तो से जाई ताको ब्लॉक कला तो सिग्नल आ जाई पल्ला नै से दिनटा देखि परिबनी पुनी से ब्लड थ्रू रे मूव करी पुनी जाई अलगा को जगह को ब्लॉक कला तो से दिन से सुनी परिबनी हला एमती सब थिला another is hypoxia means less oxygen supply है and myocardium means muscles of the cardiac muscles को myocardium बोली कहंदी myo माने muscles cardiac माने cardiac muscles तो myocardial ischemia जदि तमर कोन हबो हार्ट को कम ब्लड सप्लाई हैला हार्ट को कम ब्लड केते बेले सप्लाई हबो ना जेते बेले तमर कोन हबो कोरोनरी आर्टरी जे हार्ट को ब्लड नै की जाउची that will be blockage coronary artery जेतरे ब्लॉक हेतिबो कोनोसी एथेरोस्क्लेरोसिस जोगु कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन हो कोनोसी भी कारण जोगु यदि कोरोनरी आर्टरी को कम ब्लड सप्लाई हैला देन इट कैन नॉट फंक्शंस प्रॉपर्ली कहना ऑक्सीजन न पाइले तो एनर्जी तैयारी करि परबो ना तो केमती कंट्रैक्शन रिलैक्सेशन करबो तो सेही कंडीशन को कहंती मायोकार्डियल इस्चेमिया हला अच्छा पेन रेडिएटिंग फ्रॉम द चेस्ट रीजन छाती माने तमन एटा हॉस्टल फॉस्टल जो माने पिला रहउथवे माने बहुत कॉमन हुए तो एटा सब बेले जे पेन एसिडिटी हला पर लंग्स रे किछि प्रॉब्लम हला तो ए सब पेन रेडिएटिंग एंजिना पेक्टोरिस बोली ताको कहंती हला अच्छा मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शंस एंड हार्ट अटैक जो जिंस कहउचंदी हार्ट अटैक होची कोन ना डेथ ऑफ कार्डियक मसल्स देयर इज डिफरेंसेस हार्ट फेल्योर मीन्स हार्ट सफिशिएंट ब्लड पंप करि पार नथुबो टोटल बॉडी को जेति की दरकार सेति की ब्लड से पठेई पारु नथुबो दिस इज द हार्ट अटैक किंतु मायोकार्डियल इन्फ्रैक्शन सॉरी हार्ट फेल्योर हार्ट अटैक कोन ना टोटली हार्ट कोन करबो काम करबा बंद कर दबो हैला हार्ट काम करिया यदि बंद कर दोची दिस इज द हार्ट अटैक बोली के हम ताको कहिबा हैला angina can occur in men and women of any age but it is more common among the middle aged and elderly aged हैला तो TPA टिश्यू प्लाज्मिनोजेन एक्टिवेटर एंड स्ट्रेप्टोकाइनेज थारे परीक्षा रे क्वेश्चन आसीदिला ऑलरेडी हैला स्ट्रेप्टोकाइनेज यूज टू डिजॉल्व द ब्लड क्लॉट एक्चुअली कोन करा जाय ना सपोज किछि लोकर कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन हे सरला परे कोलेस्ट्रॉल तो सी तो जान नथि तारा खाई पी की चर्बी जमा करथो बॉडी रे मटन चिकन हैला तो डिपोजिशन हे गला कोलेस्ट्रॉल डिपोजिशन हला पर ताको कोनोसी प्रकार असुविधा फील हो नथुबो किंतु जते बेले ब्लॉकेज हबो हार्ट माने एठी ब्लड जो जाउथो एरिया कम रहिला एठी जो ब्लॉकेज क्रिएट हबो ए ब्लॉकेज पूरा जते ब्लड वेसल को सील कर दबो एठो ब्लड आगु को जाई परिबोनी तो ए पर्टिकुलर जो ऑर्गन पाखरे जाई की सील कर देला से ऑर्गन को ब्लड सप्लाई बंद हे जिवो तापर से ऑर्गन जते फंक्शंस करिया बंद करिवो लोक को से प्रॉब्लम फील हबो तो सेटा जदी कोरोनरी हार्ट को जो ब्लड सप्लाई करछि सेठी हला सेटा प्रॉब्लम करिवो हला it is the state of heart when it is not pumping blood effectively enough to meet heart failure फेल हमें काहा को कहंती म एमती मन रखछि तमे जे मन रखो ठीक अछि फेल का कहंती जे 30% बिलो रखिथिबो नु कि हला तो ऑब्वियसली हार्ट टी काम करूची बट सफिशिएंट ब्लड सप्लाई करि परने ताको हार्ट फेल्योर बोली के कहंती तो इट समटाइम्स कॉल्ड कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर एक्चुअली कोन हुए जेतु हार्ट सफिशिएंट ब्लड सप्लाई करि पारु नाही तो हार्ट रू ही ब्लड तो लंग्स को जाए ना तो लंग्स को भी सफिशिएंट ब्लड पहुंच परिबनी फॉर द प्यूरिफिकेशन पर्पज पहुंच परिबनी लंग्स रे कोन हबो ना किछि फ्लूइड रिटेंशन हे जिवो पानी जमा हे जिवो तो हेतबेन ताको कंजेस्टिव हार्ट फेल्योर बोली के कहंती लंग्स ऑफ द मेजर सिम्पटम्स ऑफ द डिजीज लोक कोन हबो माने पानी जमा हे जिवो तार छाती रे सुनथिबो ता कहंती ता हाथ छाती रे पानी जमा हे जाई छि हैला तो कार्डियक अरेस्ट होची कोन पूरा स्टॉप हे जिवो माने हार्ट काम करिया पूरा बंद कर दबो जो कार्डियक अरेस्ट जो डेथ हे गला जो कहंती कोनोसी डिजीज रे सफरर थिबे कार्डियक अरेस्ट जो डेथ हे गला मींस हार्ट काम करिया टोटली बंद कर देला हार्ट अटैक हार्ट मसल्स आर डैमेज हे जैथिबो एंड हार्ट अटैक हैला परे तो संग संग एसए नोड एबी नोड रे लगे की भी ठीक करी हुए बेले बेले हैला नु कार्डियक अरेस्ट हे गला परे आउ जने को बंचै हे परबो नै केना हार्ट तो काम करिया बंद कर देला हार्ट सेल तो माने डिके हे जो माने पची जीवो नष्ट हे जीवो ऑक्सीजन सप्लाई तो कमी जाउचे बुझला अच्छा अनदर टॉपिक इज ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम हैला ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम ग्राम हैला ईसीजी होची इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम
एंड दीटा जिनस तुम देख गोटे है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ द एक्टिविटी ऑफ द हार्ट हार्ट रो जो एक्टिविटी थाए जेमती बॉक्स करा गोटे ये बॉक्स सब कोठरी 10-10टा घर थिबो तो तमर एमती हितबो हैला ईसीजी तो एटा को कहंती इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ए जो ग्राफ ता तमे देखुचो मैम छोटा नॉर्मली ग्राफ लिखा देखिथिबो है हाँ नो इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम आउटला इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ द मशीन इज ग्राफ मन रखथिबो ये परीक्षा रे क्वेश्चन आसे जो मशीन ता थ्रू रे तमे करबो ता जो छाती पाखरे गोड़ पाखरे नै लगेबो दिस इज नोन एज इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ बुझ परलो मशीन होची ग्राफ आई जो पेपरटा देखि डॉक्टर पाखु नै कि जाओ तो दिस इज द इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम उल्लोटा पिला भाबे बोधे से एटा पेपरटा होची ग्राफ नो पेपरटा होची ग्राम हैला इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम बोली कहा जाय जो पेपर ऊपर एटा डिनोट करा हेतिबो एंड दिस इज द इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ तो एठी कोन देखा जाय ना द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट रो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटीज को हमें देखिबा तो एठी कोन करा जबो ता चेस्ट रीजन रे हैला बेली रीजन ने एंड तमरो 6टा पोल थाए हैला एंड गोड़ आ हाथ एमती डिस्टल एरिया रे लगा हेतिबो तो ये कोन करबो हार्ट रो जो एक्टिविटीज को पोलराइज और डिपोलराइजेशन एक्टिविटीज को तो तमे नर्वस सिस्टम रे तमन भितर जदी के पढिथिबो वन इज टर्म पोलराइज्ड another is depolarized another is repolarized ये टर्मिनोलॉजी तमने पढिथिबो नॉर्मली तमे पोलराइज कोन जानचो सेल बाहर पॉजिटिव थाए नॉर्मली पढिथिबो आ भितर नेगेटिव चार्ज थाए दिस इज द स्टेबल स्टेट दिस इज द पोलराइज्ड स्टेट हैला पोलराइजेशन पर डीपोलराइजेशन हबो पॉजिटिव चार्ज भितर को आसीबो नेगेटिव चार्ज बाहर को जीवो त माने बाहर नेगेटिव भितर पॉजिटिव ओके डीपोलराइजेशन स्टेट रिपोलराइजेशन ने कोन हबो ये दीटा फेज रुए गोटेला स्लो फेज गोटेला फास्ट फेज तो अगेन ए फेज टा कंटिन्यू हबो मींस भितर तमरा कोन नेगेटिव बाहर पॉजिटिव चार्ज रहबो पोलराइज डीपोलराइज रिपोलराइज तो जेमती नर्वस सिस्टम रे हमें पढंती जेतेबेले आसी नॉर्मली नर्वस न्यूरॉन्स एमती थिबो बाहर पॉजिटिव भितर नेगेटिव थाए जेतेबेले कोनोसी स्टिमुलस आसी की पहुंचिला कोनोसी गोटे स्टिमुलस आसी की ए जगह रे पहुंचिला देन कोन हबो आयन चैनल ओपन हे जबो सोडियम पोटेशियम जो चैनल थिबो ओपन हे जबो तो सोडियम भितरु इन करबो सो दैट भितर पॉजिटिव हे गला तो इस स्टेट को डीपोलराइज स्टेट कहंती एंड डीपोलराइज स्टेट इज द फंक्शनिंग स्टेज हैला तो नॉर्मल आईडिया आसला सेंदी सब केस रे जिनसे जेतेबेले आयन रो माने आयन रो एक्सचेंज रे इनफ्लक्स हो कि इफ्लक्स हो जेतेबेले तमर एक्टिविटीज शो करूची सेतेबेले हमें वर्ड यूज करबा पोलराइज्ड एंड डीपोलराइज्ड सेटा केवल जो नर्वस टिश्यू सेमती नुवा तो इठी हार्ट रो कार्डियक एक्टिविटी जे ठीक रहउची एकु देखिया पाएंगे तमर वेव अछि हैला this one is the P this is Q R S T हैला P wave this is the short wave एटा हला short wave then QRS तापर होची QRS P परे QRS एको कॉम्प्लेक्स करा जाय then T ए तीनटा तो कोठी कोन होची तुमको परीक्षा रे मैच ऑफ द फॉलोइंग रे आसे क्वेश्चन हैला अच्छा तो मु तुमको कहतली पोलराइज्ड आउ डीपोलराइज्ड पोलराइज को जस्ट मन रखिबो केतळे ना जेतळे कंट्रैक्शन होची पोलराइज्ड कहि कि मन रखिबो रिलैक्सेशन और डीपोलराइज कहि कि मन रखिबो हैला अच्छा तो पी वेव जेतु शॉर्ट रहउची तुमको मु जदी जस्ट गोटे कहि दोची आट्रिया बहुत कम समय 0.1 सेकंड पई कि कोन होची कंट्रैक्शन होची तो पी वेव होची आट्रियल कंट्रैक्शन बा आट्रियल पोलराइजेशन बोली कि कहबो आट्रिया इस हमरे कोन होची ना पोलराइज करूची अगेन QRS ये जो कॉम्प्लेक्स रहला आट्रियल पोलराइजेशन परे परे ये कॉन्ट्रैक्ट कर सरला परे कोन होची वेंट्रिकल तमर कोन होची ना कॉन्ट्रैक्ट करबा स्टार्ट कर दोची तो आको कोन कहबा ना वेंट्रिकुलर पोलराइजेशन आट्रियल पोलराइजेशन वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन सॉरी डिपोलराइजेशन नॉट पोलराइजेशन आट्रियल डिपोलराइजेशन वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन बोली कहबा मींस कॉन्ट्रैक्ट हैला आ एटा अधिक काहे की तो मु कहितली जेतु वेंट्रिकल रे ही अधिक 0.3 सेकंड पाई कि ना ये कोन होची
कंट्राक्ट हबो कहिना चारियाड को ताको ब्लड पठेबार अछि तो दिस इज लंग क्यूआरएस कॉम्प्लेक्स देन टी तापरे कोन हबो वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन बोल के कहबा हला वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन बोल के कहबा तो पी QRS T this one is the P this is the Q this is the R this is the S then T first होची atrial polarization depolarization ventricular polarization and ventricular depolarization polarization and depolarization atria polarize कला atria contract कला तापर ventricle contract कला तापर ventricle depolarize कला मा relax हला ventricle relax हला तमे कहबो ताहले atria relax केते बेले कला एक्चुअली आट्रिया इतरे वेंट्रिकल कंट्रैक्ट करूची ना सेही समय रे आट्रिया होची कोन अछि रिलैक्स स्टेज रे अछि तो सेटमेंट सेटा होची देखा जाय नै मेजरेबल करी हुए नाही बुझियला अच्छा तो यार दबर मैम टी लेंथ टा कोन अछि कहले रिपोलराइजेशन और डिपोलराइजेशन डीपोलराइजेशन ना रिपोलराइजेशन एंड अनदर इज रीपोलराइजेशन मैं रिपोलराइजेशन कोडा होची टी वेव टी जो रहिला दिस इज द वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन मीन वेंट्रिकल रिलैक्स स्टेज को आसुची बुझ पाइलो ले पोलराइज स्टेट होची नॉर्मल स्टेज जितरे हार्ट टोटली बीट करबनी बोली तमे कंसीडर करबो बुझुची मींस नॉर्मल स्टेज जोटा हमें कहूचे रिला माने ये स्टेज मींस जेतबेले बाहर पॉजिटिव तो कहल ना बाहर पॉजिटिव दिस इज पोलराइज स्टेट याकू हमें कंसीडर करबानी तमे कंसीडर काहा को करबो डीपोलराइज एंड रीपोलराइज डीपोलराइज माने होची कंट्रैक्शन हेई चालीची डीपोलराइज आ रीपोलराइज रो माने होची कोन अगेन ए स्टेज को बैक करिवो तो कंट्रैक्ट हेइथो माने रिलैक्स तो हबो ना तो ए स्टेज को बैक करिवो एको रीपोलराइजेशन बोली कहंती तो एठी मन रखियो कोन ना वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन सॉरी ऑरिकुलर आट्रिया रिपोलराइजेशन पी वेव देन QRS ये होची कोन वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन डीपोलराइजेशन तापर जो टी वेव हला देन वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन ता माने डीटा डीपोलराइजेशन गोटे होची कोन रीपोलराइजेशन बुझ पाइलो ना कंफ्यूजन यस मैम हला तो टी वेव होची वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन तमु कोन कहली ना तमु भाबुथो जे ताले आट्रिया यदि कंट्रैक्ट करिस तो आट्रिया तो रिलैक्स भी करिवो ना रीपोलराइज तो हबो ना रीपोलराइजेशन एक्चुअली सेटा यारी भितरे मर्ज हे जाय का भितरे जो क्यूआरएस जो कॉम्प्लेक्स थाए एटा एते लॉन्ग समय चल थाए जे तो या भितरे मर्ज हे जाय जणा पड़े नाही बुझिला परीक्षा रे से दे दिथबो ए भळा क्यू दे दिथबो सॉरी पी दे दिथबो क्यूआरएस दे दिथबो टी दे दिथबो तो एपोर्ट रे दे दिथबो आट्रियल पोलराइजेशन होला आट्रियल डिपोलराइजेशन वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन तुमको मैच करिया को पड़िबो होला तो ये पी वेव होची आट्रियल डिपोलराइजेशन क्यूआरएस ला वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन एंड टी वेव होची वेंट्रिकुलर रीपोलराइजेशन बुझ परलो एती जिंस तुमको एती जो वेव एटा तुमको जानिया को पड़िबो होला नेक्स्ट क्लास रे हमें ब्लड क्लॉटिंग पढ़िबा ब्लड क्लॉटिंग ऊपर भी तमरो एनसेट रे अछि एटा जिंस ब्लड क्लॉटिंग आ ब्लड ग्रुप तो पढ़ी देथिली बधे जो जतरे टिश्यू चैप्टर पढौतिली सेटा पढी देथिली ब्लड क्लॉटिंग टा खाली थिला हमें पढ़ी नथिले सेटा हम तुमको पढेबी आज जति की पढाला बुझी परलो ना नहीं यस मैम हला जे 5 मिनिट टाइम अछि पूरा जहा पढैतिली जेतु एटा माने मोस्टली एटा सरी गला बोली जानो चैप्टर टा खाली ब्लड क्लॉटिंग गोटे एक्स्ट्रा अछि सेति हम पढे देले सरला तो हमें टोटल जति की हमें देखिले हमें फास्ट पढिले कोन हार्ट पढिले डिफरेंट एनिमल ग्रुप मानकर को टाइप रे हार्ट रोजे मायोजेनिक कि न्यूरोजेनिक हार्ट सेटा देखले ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम कोन हमें देखले हम कि नहीं अच्छा तापर हमें देखले चैम्बर कहार 2 चैम्बर कार 3 चैम्बर कार 4 चैम्बर हार्ट हमें देखले अच्छा मते को क्रोकोडाइल लो केते चैम्बर हार्ट मैम 4 चैम्बर बट रेप्टाइल्स मानकर केते चैम्बर हार्ट थाए 3 नॉर्मली चैम्बर 3 चैम्बर थाए क्रोकोडाइल इज द एक्सेप्शन हला अच्छा तो ए सब जिंस हमें ऑलरेडी फर्स्ट क्लास रे ओडा डिस्कशन करिथिले तापर हमें हार्ट रो स्ट्रक्चर देखिथिले हार्ट रो स्ट्रक्चर रे प्राइमरी स्ट्रक्चर तमे हार्ट भीतर देखिबो कोन होची
ना ये तो चारिटा रूम हे गला राइट एट्रियम राइट वेंट्रिकल लेफ्ट वेंट्रिकल ता सहित कोरोनरी आर्टरी हार्ट को ब्लड सप्लाई करिछि कोरोनरी साइनस हार्ट रो डिओक्सीनेटेड ब्लड धरि के आछि सुपेरियर वेना का बॉडी रो अपर पार्ट रो धरि के आछि मतलब अटेंडेंस नै जनरल पिला पड़े तो गोटे मिनिट रो तो सुपेरियर वेना का इन्फेरियर वेना का हम देखतिले तो सुपेरियर वेना का इन्फेरियर वेना का हम देखतिले आ कोरोनरी साइनस एति जिंस देखतिले तापर एसए नोड देखले तापर एभी नोड एठू तमर बंडल ऑफ हिस एंड पुरकेंजी फाइबर बाहरिची तापर हमें देखले कोन ना ट्राइकोस्पिड वाल्व बाइकोस्पिड वाल्व एठू तमर कोन पापिलरी मसल्स रु तमर कोन लागिची कॉडी टेंडिन लागिची ये कोलैप्सिंग रु बंचेबो हां कि नहीं एति जिंस देखितिले तापर ब्लड कोन हबो ब्लड रो जदी रास्ता तमे देखिबो कोठी के क्वाड जाउची तीनटा टाइप रो सर्कुलेशंस अछि डबल सर्कुलेशन एक्चुअली कुआ जाए डबल सर्कुलेशंस रे की आसला ना तमरो ब्लड एठू राइट एट्रियम दिस इज द राइट वेंट्रिकल लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल राइट वेंट्रिकल लो ब्लड क्वाड गला लंग्स को गला लंग्स रु ब्लड अगेन कोठी आसला लेफ्ट एट्रियम को गला दिस इज द पल्मोनरी सर्कुलेशन कैन एटा पल्मोनरी आर्टरी एटा होची पल्मोनरी वेन तो ये लंग्स को जेहेतु होची पल्मोन वर्ड यूज होची पल्मोनरी हला तो याकू पल्मोनरी सर्कुलेशन कहंदी तापर सिस्टेमिक सर्कुलेशन कोठू स्टार्ट हबो ना एठू तमर कोन हबो ना ऑक्सीजनेटेड ब्लड एठू दिस इज द लेफ्ट वेंट्रिकल लु सिस्टेमिक आउटा देकी टोटली बॉडी पार्ट को ब्रेन को जीव हाथ को जीव गोड़ को जीव सब बड़ को गला जेकी बॉडी सारा पहुंच गला परे बॉडी तमर कोन हबो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सुपेरियर वेना का इन्फेरियर वेना का देकी एठी आसी पहुंचबो ए जो सिस्टेमिक आर्टरी अछि ये भी गोटे ब्लड कोठी सप्लाई करथियो ना हार्ट को सप्लाई करथियो इटसेल्फ सो डबल सर्कुलेशन ने गोटेला पल्मोनरी सर्कुलेशन आउटला सिस्टेमिक सर्कुलेशन परीक्षा रे पचारे पल्मोनरी सर्कुलेशन कोठू स्टार्ट हे गला ताले दी जनाक वेंट्रिकल लु ये राइट वेंट्रिकल लु स्टार्ट हैला लंग्स टू आसी एठी पहुंच गला देन सिस्टेमिक लेफ्ट वेंट्रिकल लु स्टार्ट हैला बॉडी सारा पहुंचला बॉडी सुपेरियर वेना का इन्फेरियर एठी आसी पहुंचला बुझला तो एंड अनदर इज कोरोनरी सर्कुलेशन ताको हेडा को डिफरेंशिएट तो करा होनी सेटा मर्ज अप हे जाउची काइना जते बेले टोटल बॉडी को ब्लड सप्लाई करिवो हार्ट को गोटे ब्लड सप्लाई करिवो कोरोनरी साइनस देकी आसी एठी ओपन हेची हला दिस इज द हार्ट को ब्लड सप्लाई हेची कि तमे स्ट्रक्चर पढ़ले दिन से देखले हार्ट केमते रेगुलेट होची हम हार्ट होची मायोजेनिक एसे नोड एवी नोड रो फंक्शंस देखले एसे नोड को पेसमेकर पेस सेटर आको एवी नोड को कहा जाय हला बुझ परलो आउ किछि कहबो कि रे ओके थैंक यू